हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं दीप्ति और आप सभी का स्वागत है दीप्ति राजपूत किचन में। आज मैं बनाने वाली हूं राजमा चावल। जी हाँ, राजमा चावल की रेसिपी है और बहुत ही ज़्यादा सभी को ये पसंद आती है, तो मैंने सोचा क्यों ना इस रेसिपी को मैं आपके साथ शेयर करूं। मेरा तो ये फेवरेट है। आइए इसे कैसे बनाते हैं देख लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई ली हुई है और कढ़ाई में डाला हुआ है मैंने 4 से 5 बड़े चम्मच सरसों का तेल। आप किसी भी तरीके के तेल में इसको बना सकते हैं। और इसमें हम डाल देंगे जीरा के साथ और उसमें कुछ खड़े मसाले भी ऐड करेंगे, जैसे कि काली मिर्च है, लौंग है और तेज पत्ता है। इस तरीके की चीज़ें हम इसमें डाल देंगे। गैस का फ्लेम हमें यहाँ पर मीडियम ही रखना है। मीडियम फ्लेम पर इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से चटक जाने देंगे। और साथ में ही यहाँ पर मैंने लिए हुए हैं 3 से 4 बड़े साइज़ के प्याज, जिसको मैंने बारीक पेस्ट बना लिया हुआ है। और इसमें मैंने लहसुन, अदरक और हरी मिर्च भी साथ में ही पीस ली हुई है। आप चाहें तो इसका बारीक पेस्ट भी बना सकते हैं, चाहें तो ग्रेटर की हेल्प से ग्रेट भी कर सकते हैं, या फिर आप इसे बारीक बारीक चॉप भी कर सकते हैं। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इसको कैसे तैयार करते हैं। मैंने यहाँ पर मिक्सी में इसको अच्छे से पीस लिया हुआ है, बिल्कुल बारीक पीस गया है। तो इसको हम ऑयल में डालने के बाद अच्छे से चलाते हुए भून लेंगे। मीडियम फ्लेम पर हमें इसको अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाने तक इसे हमें भून लेना है। हाँ, गैस का फ्लेम हमें मीडियम ही रखना है और प्याज भूनने में टाइम लगेगा, तो हमें इसे लगातार चलाते हुए भून लेना है। तो यहाँ पर मेरा प्याज जो है वो अच्छे से भून गया है। मैं इसे लगातार चलाती रही हूँ। देखिए ये क्वांटिटी में कितना कम हो गया है और इसने ऑयल भी रिलीज़ कर दिया है। तो ये अच्छे से भूनकर तैयार हो गया है। अब यहाँ पर मैंने लिए हुए हैं 3 से 4 बड़े साइज़ के टमाटर, जिसकी मैंने प्यूरी बना ली है। आप चाहें तो बारीक काट के भी इसे यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर प्यूरी को मैं प्याज में ऐड कर दूँगी और इसको जो है ना हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। टमाटर को जो है हम लगातार चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे और इसमें जो है हम ऐड करते जाएंगे अपने स्पाइसेस भी। तो नॉर्मल जो घर के मसाले होते हैं, जो हम नॉर्मल सब्जियों में डालते हैं, वही मसाले हम इसमें यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर मैंने लिया हुआ है 1 टीस्पून धनिया पाउडर, तो यहाँ पर 1 टीस्पून और मैंने लिया हुआ है, तो 2 टीस्पून धनिया पाउडर हमने ऐड किया हुआ है। और इसमें हम बाकी के स्पाइसेस ऐड करते जाएंगे। तो यहाँ पर मैंने जीरा पाउडर ऐड किया है, 1/2 टीस्पून जीरा पाउडर है। अगर आप रोस्टेड जीरा पाउडर डालना चाहें तो वो भी डाल सकते हैं। और यहाँ पर मैंने 1/2 टीस्पून रेड चिली पाउडर का इस्तेमाल किया हुआ है। तीखा जो है वो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। 1/2 टीस्पून रेड चिली पाउडर के साथ ही मैंने 1/2 टीस्पून डाला हुआ है हल्दी और सॉल्ट टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो इन सभी स्पाइसेस को जो है ना हमें इस प्याज के साथ अच्छे से भून लेना है। लगातार चलाते हुए ऑयल रिलीज़ हो जाने तक हमें इसे भून लेना है। और साथ में ही मैंने आधे चम्मच लिया हुआ है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। ये डालना पूरी तरीके से ऑप्शनल है, बट आप अगर अपनी सब्ज़ी में इसे ऐड करेंगे तो सब्ज़ी का कलर जो है ना वो बहुत ही अच्छा हो जाएगा, देखने में सब्ज़ी बहुत ही अच्छी लगेगी। तो ये आप डाल भी सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसका पार्ट जो है स्किप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर अच्छे से मसाले सभी भुन गए हैं, ऑयल रिलीज़ हो चुका है। मसालों को हमें बहुत ही अच्छे से भून लेना है। और यहाँ पर मैंने लिया हुआ है राजमा। तो ये 250 ग्राम राजमा है, जिसको मैंने रात में भिगो कर रखा हुआ था। और उसके बाद मैंने इसको सॉल्ट डाल के अच्छे से बॉईल कर लिया है। बहुत ही अच्छे से ये मैश हो जा रहा है। राजमा हमें तब तक बॉईल करना है जब तक ये हाथ से तोड़ने पे अच्छे से मैश ना हो जाए। उस तरीके से हमें इसे बॉईल कर लेना है और इसे हमें मसालों के साथ चलाते हुए 1 से 2 मिनट तक यहाँ पर हमें अच्छे से मिक्स कर देना है। मसालों के साथ राजमा को हमें अच्छे से मिक्स कर देना है। और इस जगह अभी हम पानी नहीं डालेंगे। अभी इसको इसी तरीके से चलाते हुए 1 से 2 मिनट तक मसालों का फ्लेवर राजमे में आ जाने देना है। इससे क्या है कि राजमा में अंदर तक सारे मसाले अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाते हैं और उसका टेस्ट जो है ना वो बहुत ही बढ़िया आता है। तो 1 से 2 मिनट तक हमें इसे चला लेना है। फिर उसके बाद हम अपने थिकनेस के अकॉर्डिंग कि हमें सब्ज़ी कितनी गाढ़ी और पतली चाहिए, उसके अकॉर्डिंग हम इसमें अकॉर्डिंग हमें इसमें पानी ऐड कर देना है। तो यहाँ पर मैं आधा गिलास पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहें तो पानी की क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आपको जितने भी गाढ़े या पतले राजमा की सब्ज़ी पसंद हो उस हिसाब से इस स्टेज पे हम पानी ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने 2 हरी मिर्च को इस तरीके से लंबे शेप में काट लिया है और इसको हम इसमें सब्ज़ी में डाल देंगे। तो इससे क्या है, सब्ज़ी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और साथ में ही अदरक को भी मैंने ऐसे लंबे शेप में कट करके इसमें डाल दिया हुआ है। तो 1 इंच अदरक का टुकड़ा था, जिसको मैंने लंबे लंबे शेप में कट करके डाला हुआ है। जब भी क्या होता है कि हम राइस के साथ इसको खाते हैं तो इसका जो बीच बीच में इसका फ्लेवर आता है ना वो बहुत ही बढ़िया आता है। तो यहाँ पर राजमा को मैं 2 से 3 मिनट तक अच्छे से कुक कर लूँगी और इसमें डाल दूँगी मैं लास्ट में
गरम मसाला। जी हाँ, गरम मसाला जो है वो हमें लास्ट में ही यूज़ करना है, उससे गरम मसाले के सारे जो फ्लेवर्स हैं ना वो बहुत ही अच्छे बने रहते हैं। साथ में ही इसमें मैं ऐड कर दे रही हूँ बटर। बटर डालना पूरी तरीके से ऑप्शनल है, बट आप बटर जब भी यूज़ करते हैं ना तो सब्ज़ी में एक अच्छी सी रिचनेस और क्रीमी फ्लेवर आता है जो बहुत ही अच्छा लगता है। और यहाँ पर मैंने ली हुई है कसूरी मेथी, जिसको हाथ से क्रश करके मैं इस तरीके से इसमें डाल दे रही हूँ। कसूरी मेथी डालना पूरी तरीके से ऑप्शनल है, आप चाहें तो कसूरी मेथी भी डाल सकते हैं, चाहे तो आप धनिया की पत्ती को भी यूज़ कर सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। बट आप कसूरी मेथी डालते हैं तो उसके फ्लेवर्स जो है ना वो बहुत ही अच्छे आते हैं, प्लस खुशबू जो है ना वो बढ़िया आती है। तो राजमा जो है ना वो बनकर तैयार हो जा रहा है, और उम्मीद है आपको मेरी ये राजमा की रेसिपी पसंद आई होगी। तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें। मिलती हूँ ऐसे ही किसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। थैंक यू, हैव अ नाइस डे।